हेलो गाइस, आज जोनी का ट्रैक्टर गया खेत में फंस। क्यों इतना अकड़ के चलते हो? तो वही ये निकल नहीं पाया ट्रैक्टर। तुम्हारे एक फोन तो में जोनी भाई ने यहाँ पे की मस्ती थोड़ी सी। टोचनी किंग को बुलाया निकालने के लिए। टोचनी किंग भी नहीं निकाल पाया भाई। और सोनाली का ट्रैक्टर बुलाया। लो भाई, अब जमीरा